बारिश के बाद एक छोटी सी बिल्ली जख्मी हालात में अकेली पड़ी थी। सब ने देखा, लेकिन किसी ने मदद नहीं की। फिर आई एक छोटी सी चिड़िया जो अपनी तरफ से मदद करना चाहती थी। वो रोज आती, थोड़ा सा खाना लाती और धीरे धीरे बिल्ली ठीक होने लगी। एक दिन वो बिल्ली दोबारा चलने लगी। सिर्फ एक छोटी सी मदद की वजह से जिंदगी में छोटी सी हेल्प भी किसी की जिंदगी बदल सकती है। छोटी हेल्प भी बड़ी होती है। अगर आप भी इंसानियत पर बिलीव करते हो, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करो।